Hi Trisha, how are you? Which place is this? माथेरान आए हैं हम लोग गाइस. Okay. Which place is this? माथेरान. Okay. And what is your next plan? नेक्स्ट प्लान मेरा है हॉर्स राइडिंग. Okay. क्योंकि पापा ने तो कल कराई थी हॉर्स राइडिंग, तो मेरे को इतना मजा नहीं आया. हाँ. देखो वहाँ पे बहुत सारे हॉर्स है, Okay. तो वहाँ पे पापा मेरे को हॉर्स राइडिंग कराएंगे. हाँ पापा.